and their relatives. Also, the different educational institutions or corporate bodies who are maintaining salary accounts with us. It was important to use the tab banking to open the salary accounts of these people. Also, the remotely placed army cantonments, wherein the army officers could not come to the branches because of the difficulty, the difficult terrain. So to cater the needs of all these sections, the tab banking solution becomes all the more important. We also need to understand that the customer mindset has changed today. They want everything at their doorsteps, be it the even the normal groceries. In fact, I think the people who are in the metropolitans, I being one of those customers, even we prefer that everything is delivered at our doorstep. So this was one of the reasons that the account opening through tab banking was required. So to meet the expectation of the current generation and also to the people who have expectations of getting everything delivered at their doorstep, tab banking or tab-based solution became very, very important. However, it started in the year 2016, demonetization time se pehle, hamara tab banking start ho chuka tha, yani tab ki operation start ho chuke the, accounts open ho rahe the. I was one of the employees who opened a lot of accounts through tab during the demonetization time. Usi samay pe inke circulars bhi aaye, and it played a very important role during the demonetization process. But if we talk about the condition today, not every circle is using tab banking. However, I got to know yesterday itself that most of the circles have started using tab banking solutions. Also, the branches have been allocated one tab each, and one officer has been designated. So one tab officer has been designated in each branch, jo ki tab se hi accounts open karenge. But still, branches isko religiously use nahi kar rahi hai, jabki hamare kaam ko bahut aasan kar deta hai. Saath hi saath, customers ka jo follow up hai, that time also reduces. So we need to understand the benefits jo tab banking ke, before we proceed on the process ki kaise account open hoga, kya guidelines hai, circular kaun sa hai jiske bare mein baat karta hai, jo latest circular ki agar hum baat karenge to. So we need to understand ki process ko ye aasan kaise karta hai, so that even we are in a position, because I think most of us are, in fact I think all of us are from the circle offices and not from the branches. So the moment we know the importance and the benefits of tab banking solution, tab based solution, we will be in a position to guide the branches accordingly. So iske benefits kya kya hain? Sabse pehle, agar aap tab ke through accounts open kar rahe hain, to yahan par CKYC karne ki zarurat nahi padti. Hum logon ko pata hai ki abhi jo hamare accounts hain wo back office jaate hain, CASA back office, jahan par wo open hote hain. वो तो ब्रांचेस में ही आती हैं. These applications are scanned through e-Veda, and ये डॉक्यूमेंट स्कैन करके हमें बैक ऑफिस भेजने पड़ते हैं. This is a time consuming process. So अगर हम टैब से अकाउंट खोल रहे हैं, तो एक ये जो टाइम हमारा कंज्यूम होता है, एक स्टाफ स्कैनिंग के काम पर लगा हुआ है, that time gets reduced also, and we need to understand, अगर कुछ ब्रांचेस है जो बोलते हैं कि हम लोग USA के थ्रू अकाउंट ओपन करा रहे हैं, इवन दैट केस USA से भी अकाउंट ओपन कराते टाइम आपको डॉक्यूमेंट स्कैन करने के बाद जो एप्लीकेशन जनरेट होती है, आप उसको डाउनलोड करते हैं, एंड देन यू स्कैन द डॉक्यूमेंट्स एंड सेंड देम टू द बैक ऑफिस. अगेन सेम टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस, ई-विदा के थ्रू डॉक्यूमेंट्स जाएंगे. सो बेसिकली जो टाइम लैग है, टैब बेस्ड सोल्यूशन उसको भी रिड्यूस कर देता है. ऑल्सो आई थिंक ब्रांचेज में जो लोग हैं वो इससे ज्यादा इत्तेफाक रखेंगे. शायद जो हमारे सर्कल ऑफिस या जोनल ऑफिस के जो पार्टिसिपेंट्स इस समय ग्रुप में हैं, दे मे नॉट अंडरस्टैंड इट, बट ब्रांचेस जब ई-वेदा के थ्रू एप्लीकेशंस भेज रही हैं, जो हार्ड कॉपीज भेज रही हैं, वहां पर रिजेक्शन के केसेस बहुत ज्यादा हैं. यानी कि जो एप्लीकेशंस रिजेक्ट होकर आते हैं, कुछ ना कुछ उनमें डिस्क्रिपेंसीज निकल जाती हैं, जो बैक ऑफिस वापस भेज देता है. यू हैव टू गेट देम रेक्टिफाइड. आप कस्टमर को कॉल करते हैं, वापस बुलाते हैं, देन द कस्टमर rectifies the discrepancies, and then you resend the applications to the back office. ऐसे में customer भी काफी परेशान होता है. हमारा follow up customer के साथ जुड़ जाता है, साथ ही साथ customer का भी follow up बढ़ जाता है, because account open होने में time लग जाता है. So जो rejection के chances हैं, ये यहाँ पर बहुत ज़्यादा हद तक reduce हो जाते हैं. उसके अलावा
कॉल था ब्रांच में, वी गॉट दी अकाउंट ओपन, हमने अकाउंट फॉर्म फुलफिल्ड हमने वो फिल कराया एंड देन ई वीजा के थ्रू हमने इसको स्कैन करके भेजा. इस केस में व्हेनेवर द अकाउंट गेट्स ओपन तो वहां पर अकाउंट फ्रीज्ड रहता है अनलेस ऑल द डिस्क्रिपेंसीज हैव बीन रिमूव्ड. अकाउंट ओपन हो जाने के बावजूद वो फ्रीज रहता है, वी हैव टू गेट इट अनफ्रीज्ड फ्रॉम द बैक ऑफिस. वेयर एज अगर आप टैप बेस्ड सॉल्यूशन से अकाउंट ओपन कर रहे हैं कस्टमर का, तो इस केस में आपको इमीडिएट ऑपरेशंस की फैसिलिटी है. द मोमेंट अकाउंट गॉट ओपन आपके ऑपरेशंस इमीडिएटली स्टार्ट हो जाते हैं. सो बेसिकली दिस इज अ टाइम सेविंग प्रोसेस, राइट. इसकी वजह से इसकी इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है. अब हम इसके प्रोसेस को थोड़ा थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे. सबसे पहले है वहां से उनको टैब एलोकेट होगा, सिम कार्ड एलोकेट होगा जो 3G 4G इंटरनेट डेटा पैक जिसमें हूं एटलीस्ट, फिंगरप्रिंट रीडर यानी कि जो बायोमेट्रिक डिवाइस है वो भी एलोकेट होगा. ये बायोमेट्रिक डिवाइस स्टारटेक से हमको प्रोवाइड किया जाता है, स्टारटेक से हमारा टाइप है, सो वहीं से ये प्रोवाइड कराया जाता है. जो लोग ऑलरेडी यूज कर रहे हैं दे मस्ट बी अवेयर कि अभी पीछे कुछ समय पहले जो हमारा बायोमेट्रिक डिवाइस है इसको यूज करने में ये सिंक नहीं हो पाया था हमारे टैब के साथ, तो इसको यूज करने में प्रॉब्लम्स आ रहे थे. दैट इशू हैज बीन रिजॉल्व्ड एज ऑफ नाउ. अगर कोई ऐसा सर्कल या ऐसे कोई पार्टिसिपेंट हैं जिनको अभी भी कोई प्रॉब्लम आ रही है, प्लीज ड्रॉप इन अ मैसेज इन द ग्रुप सो दैट द सेम कैन बी कम्युनिकेटेड टू द हेड ऑफिस, राइट. बट हमारी जो नॉलेज में है दैट इशू गॉट रिजॉल्व, उसको सिंक करने में प्रॉब्लम आई थी एंड दैट इशू गॉट रिजॉल्व. सो ब्रांचेस का जो रोल है यानी कि जो आप लोग जो सर्कल ऑफिस एंड जोनल ऑफिस में बैठे हैं, आपका यहाँ पर रोल रहेगा ब्रांचेस को के साथ कोऑर्डिनेट करने का. नंबर वन, यू विल बी एलोकेटिंग द टैब्स टू देम उनके रिक्वेस्ट लेटर पर, यानी कि वो एक टैब ऑफिसर अपनी ब्रांच का हु मस्ट बी अ जीबीपीए होल्डर, यानी कि जीबीपीए होल्डर मैंडेटरी होना है उनका अगर उनको टैब ऑफिसर बनाया जा रहा है. हाउ एवर द पीपल हु आर सिटिंग इन द सर्कल ऑफिस मे और मे नॉट बी अ जीबीपीए होल्डर. जो हम लोग सर्कल ऑफिस में सर्कल एडमिन यूजर बनेगा वो जीबीपीए होल्डर हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, लेकिन ब्रांच में यानी फील्ड में जाके जो टैब के थ्रू अकाउंट्स ओपन करेंगे ब्रांच के एम्प्लॉयज, उन लोगों का जीबीपीए होल्डर होना मैंडेटरी है, राइट. सो ब्रांच का है कि वहां पर जीबीपीए होल्डर होना मैंडेटरी है. वन पर्सन विल बी एलोकेटेड एज एन टैब ऑफिसर जिसको टैब मिलेगा, जिसके यूजर आईडी पर टैब एलोकेट होगा एंड उसको जीबीपीए होल्डर होना भी जरूरी है. सर्कल का यहाँ पर रोल ये है कि चाहे हमारा जो सर्कल एडमिन यूजर है वो जीबीपीए होल्डर है या नहीं है, उसको एडमिन यूजर बनाया जा सकता है. उनको ब्रांच के रिक्वेस्ट पर ब्रांच टैब ऑफिसर को टैब एलोकेट करना है, सिम एलोकेट करना है एंड फिंगरप्रिंट रीडर उनको प्रोवाइड कराना है, यानी कि जो हमारा बायोमेट्रिक डिवाइस है वो प्रोवाइड कराना है. वंस ऑल ऑफ दिस हैज बीन डन तो उसके बाद हमारा यूजर आईडी एंड पासवर्ड क्रिएशन का प्रोसेस स्टार्ट होता है जो ब्रांच लेवल पर होगा. सबसे पहले टैब ऑफिसर को पीएनबी इंडिया की साइट पर जाकर जो लिंक मेंशन्ड है आप लोग देख सकते हैं लिंक pnbindia.pro:81/pnb_tab, इस लिंक पर जाकर आपको अपनी ऐप को डाउनलोड करना है. वंस द ऐप हैज बीन डाउनलोडेड, आपने इंस्टॉल कर लिया है, इंस्टॉलेशन प्रोसेस कंप्लीट हो गया है, उसके बाद आपका यूजर आईडी एंड पासवर्ड एंटर करना है. यू विल बी गिवन अ यूजर आईडी एंड पासवर्ड फ्रॉम द बैक ऑफिस, उसको आप फर्स्ट टाइम जब एंटर करेंगे तो आपको उसे चेंज करने के लिए बोलेगा, जैसा हम अपने पीएनबी वन में करते हैं, जैसा इंटरनेट बैंकिंग या हमारे एचआरएमएस में भी जब हम लॉग इन करते हैं तो जो डिफॉल्ट पासवर्ड होता है वंस वी हैव लॉग्ड इन उसके बाद वो उसको चेंज करने के लिए बोलता है. तो सिमिलरली हमें यहाँ पर भी करना है, जो हमारा डिफॉल्ट पासवर्ड है हमें उसे चेंज करना पड़ेगा. साथ ही साथ वो हमसे 4-डिजिट का एमपिन मांगेगा, विच इज द सेम वे जैसे हम अपने पीएनबी वन ऐप में करते हैं, हम वो 4-डिजिट का एमपिन क्रिएट करेंगे. वंस दिस रजिस्ट्रेशन प्रोसेस हैज बीन कंप्लीटेड, यूजर आईडी पासवर्ड एमपिन ऑल हैज बीन क्रिएटेड, उसके बाद हम रजिस्टर करके लॉग इन कर सकते हैं और अकाउंट ओपन करना शुरू कर सकते हैं. Now when we log in, every time we have to just mention the username and MPIN. अब हमें password हर बार नहीं डालना है. जैसे again PNB one शायद हम सभी लोग use करते हैं, so यहाँ पर हमको अब PNB one के case में भी password create किया जाता है. But once we have logged in, हमने registration कर लिया है, तो हर बार हमारा
जो लॉगिन किया जाता है पीएनबी वन ऐप में, वो सिर्फ एमपिन के थ्रू किया जाता है। हमें सिर्फ एमपिन डाल देना है और हम लोग ऐप को एक्सेस कर सकते हैं। इस केस में हमें यूजर आईडी यानी यूजर नेम जो है वो एंटर करना है, एंड एमपिन जो हमने खुद से क्रिएट किया है 4 डिजिट का वो एंटर करना है, एंड देन वी विल बी गुड टू गो। नाउ एज वी कैन सी द स्क्रीन, हमारे सामने स्क्रीन है। अब हमें अकाउंट ओपनिंग का प्रोसेस स्टार्ट कर देना है। हम यहाँ पर सिंगल अकाउंट भी यानी इंडिविजुअल अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं, साथ ही साथ ज्वाइंट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। द मोमेंट आपका अकाउंट ओपनिंग का प्रोसेस स्टार्ट होता है, वहां पर जो फर्स्ट स्क्रीन आपके सामने आएगी न्यू अकाउंट ओपनिंग की, उसी के सामने आपके पास रेडियो बटन्स हैं दो, एक में सिंगल मेंशन है, एक में ज्वाइंट मेंशन है। अगर आप इंडिविजुअल अकाउंट खोल रहे हैं यानी सिंगल पर्सन का अकाउंट खोल रहे हैं तो वहां पर आप सिंगल रेडियो बटन पर क्लिक करेंगे, अगर आप ज्वाइंट अकाउंट खोल रहे हैं तो आप ज्वाइंट पर क्लिक करेंगे। एक बात यहाँ पर समझने की है, अगर कोई भी ऐसा कस्टमर है जिसका अकाउंट ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, या फॉर दैट मैटर जिनका अकाउंट कभी एग्जिस्ट करता था वो बंद हो चुका है बट कस्ट आईडी सस्पेंड नहीं हुई है, यानी कि उनकी कस्टमर आईडी अभी भी एग्जिस्ट करती है, वो अकाउंट हम टैब के थ्रू नहीं ओपन कर सकते, करेक्ट? सो यहाँ पर अ न्यू कस्टमर कैन ओनली बी एनरोल्ड और द अकाउंट ऑफ अ न्यू एंटिटी कैन ओनली बी ओपन थ्रू टैब बैंकिंग। ठीक है, अगर किसी का सिंगल अकाउंट आप ओपन कर रहे हैं और उनका पीएनबी में पहले कोई अकाउंट रह चुका है या अभी भी एग्जिस्ट करता है, या पहले था लेकिन कस्ट आईडी अभी भी एग्जिस्ट करती है, अकाउंट नहीं है, उस केस में अकाउंट ओपन नहीं कर पाएंगे। सिमिलरली अगर आप ज्वाइंट अकाउंट ओपन कर रहे हैं तो फर्स्ट नेम जिनका है अकाउंट में उनकी कस्ट आईडी नहीं है, बट अगर सेकेंड नेम होल्डर जो है उनकी कस्ट आईडी थी या है तो आप उनको ऐड नहीं कर पाएंगे, करेक्ट? सो दिस इज द प्रोसेस। वेरी फर्स्ट थिंग, इट्स वेरी वेरी सिंपल, इट्स वेरी वेरी सिंपल। आप आराम से यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आई थिंक द स्क्रीन इज विजिबल टू एवरीवन। आई नीड 1 मिनट्स ब्रेक, आई थिंक समबडी फ्रॉम द जोनल ऑफिस हैज टेक्स्टेड मी। फ्रेंड्स, ऐसे कुछ पार्टिसिपेंट्स हैं हु आर रिक्वेस्टिंग दैट ऑल द टैब यूजर्स शुड बी एडेड टू दिस ग्रुप, दिस पर्टिकुलर सेशन। नाउ दैट वी हैव ऑलरेडी स्टार्टेड द सेशन, आई रिक्वेस्ट ऐसे जो भी पार्टिसिपेंट्स यहाँ पर हैं वो 3 बजे वाली ट्रेनिंग के लिए ज्वाइन कर लें, उनके लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर दें सो दैट वो लोग 3 से 4:30 बजे का जो स्लॉट है उसमें ज्वाइन कर सकें। इस ट्रेनिंग को हम अभी ऐसे ही प्रोसेस कर स्टार्ट कर लेते हैं, आगे प्रोसीड करते हैं। जो भी ऐसे पार्टिसिपेंट्स हैं जिनकी जिनको लगता है कि कुछ ऐसे टैब यूजर्स हैं या ऐसे ऑफिसर्स हैं जिनको ये ट्रेनिंग अटेंड करानी चाहिए, प्लीज उनको 3 बजे से 4:30 बजे के लिंक के लिए ट्रेनिंग के लिए प्लीज उनको ज्वाइन करा दें। वी विल बी शेयरिंग द लिंक इन दिस ग्रुप एज वेल फॉर 3 to 4:30 जो हमारी ट्रेनिंग होनी है उसके लिए, एंड इन दैट ग्रुप वी हैव ऑलरेडी शेयर्ड, सो वील प्रोसीड अहेड। नाउ दैट वी हैव डिसाइडेड कि हमें सिंगल अकाउंट ओपन करना है कि ज्वाइंट अकाउंट ओपन करना है, अकॉर्डिंगली हम रेडियो बटन पर क्लिक कर देंगे एंड देन वी विल प्रोसीड अहेड। या ज्वाइंट जो भी हमने रेडियो बटन पर क्लिक किया उसके बाद आगे ही आपको सबमिट बटन दिख रहा है, आप वहां पर क्लिक करेंगे, आपके सामने सबमिट करते ही नई स्क्रीन ओपन हो जाएगी। नाउ यू सी दैट स्क्रीन, उस स्क्रीन पर आपको दिखेगा ओपन न्यू अकाउंट, सारे पैरामीटर्स जो पिनेकल में आपको दिखते हैं चाहे वो बेसिक पैरामीटर है, चाहे कस्टमर डिटेल, उसका एड्रेस है, उसकी केवाईसी डॉक्यूमेंट्स है, मोड ऑफ ऑपरेशन, नॉमिनेशन, फैक्टा डिटेल्स, एवरीथिंग यू विल सी देयर। नाउ यू जस्ट हैव टू क्लिक वन बाय वन ऑन ऑल द स्क्रीन्स, यू हैव टू विजिट एवरी स्क्रीन, फिल ऑल द इम्पोर्टेंट डिटेल्स विच आर मेंशन देयर। जहां पर भी स्टार मार्क या एस्ट्रिक मार्क है वो मैंडेटरी फील्ड्स हैं, आपको उस पर प्रोसीड वो फील्ड्स आपको जरूर फिल करनी है।
ऑल्सो अगर आप ऐसा कुछ भी मिस कर देते हैं तो जस्ट लाइक फिनेकल कि आपकी मैंडेटरी फील्ड अगर आपने कुछ नहीं की तो वो आपको आगे प्रोसीड नहीं करने देता, वो उस फील्ड पर आपको ऑटोमेटिकली ले जाता है. सिमिलरली टैब के केस में भी है, यू मिस आउट ऑन अ पर्टिकुलर फील्ड ऑन एनी ऑफ द टैब्स, जितने भी टैब्स आपके सामने हैं, बेसिक पैरामीटर्स, कस्टमर डिटेल्स, एड्रेस, सो आप जैसे जैसे एक एक फील्ड को आप विजिट करेंगे उसके अंदर जो सब फील्ड हैं, अगर वहां पर एक भी मैंडेटरी सब फील्ड है और आपने उसको मिस आउट कर दिया है तो टैब आपको, ये एप्लीकेशन आपको आगे प्रोसीड नहीं करने देगी, जस्ट लाइक वी हैव इन फिनेकल. राइट, आगे बढ़ते हैं. वील स्टार्ट विद बेसिक पैरामीटर्स. हमारे सामने बेसिक पैरामीटर की फील्ड आ जाती है. यहां पर आपके पास दो ऑप्शन है, आप देख सकते हैं सामने, वेलकम किट या विदाउट नॉन वेलकम किट, यानी कि आप वेलकम किट से अकाउंट ओपन करना चाहते हैं या वेलकम किट के बिना ओपन करना चाहते हैं. जिन ब्रांचेस के पास, एज सच आज की डेट में ब्रांचेस के पास कोई डेजिग्नेटेड ऑफिसर नहीं है जिनके पास वेलकम किट अवेलेबल हो, वेलकम किट की इन्वेंट्री अवेलेबल हो, बट अगर ऐसी कोई भी ब्रांचेस हैं जहां पर किसी डेजिग्नेटेड ऑफिसर के पास वेलकम किट की इन्वेंट्री अवेलेबल है तो वहां पर आप वेलकम किट के थ्रू भी अकाउंट ओपन कर सकते हैं. करेक्ट. हाउएवर अगर वेलकम किट नहीं है तो आपको बाय डिफॉल्ट नॉन वेलकम किट, जहां पर वो हमेशा रेडियो बटन क्लिक्ड रहेगा, उसी पर ही आपको आगे प्रोसीड करना है. अदरवाइज आप वेलकम किट पर भी जा सकते हैं. मोस्टली वी डू नॉट हैव ब्रांचेस व्हिच हैव गॉट एनी डेजिग्नेटेड ऑफिसर विद द इन्वेंटरी ऑफ वेलकम किट. सो वेलकम किट के केस में अकाउंट ओपन के साथ चेकबुक, ATM, ये साइमल्टेनियसली इशू हो जाते हैं. हाउएवर ये सिर्फ उसी ब्रांच में ओपन होंगे जहां वेलकम किट किसी डेजिग्नेटेड ऑफिशियल के पास अवेलेबल होगी. बाय डिफॉल्ट नॉन वेलकम किट पर ही रेडियो बटन क्लिक रहता है, आप आगे प्रोसीड करेंगे. उसके बाद यहां पर आप जितनी भी फील्ड्स देख सकते हैं विचार, जिनके आगे एस्ट्रिक मार्क है या स्टार मार्क है, वो मैंडेटरी हैं, उनको आप प्रोसीड किए बिना आगे नहीं जा सकते. आप स्क्रीन पर देख सकते हैं सबसे लास्ट पॉइंट बना हुआ है आधार वैलिडेशन. वहां पर दो आपके सामने ऑप्शंस हैं, इधर यस और नो. अगर आप आधार वैलिडेशन यानी बायोमेट्रिक डिवाइस पर उनका थंब इंप्रेशन लगवाकर, उनका आधार नंबर मेंशन करके उसके थ्रू डेटा फेच करना चाहते हैं तो आप यस पर क्लिक करेंगे. अगर आप मैन्युअली एक एक फील्ड को फिल करना चाहते हैं तो आप नो पर क्लिक करेंगे, यानी अगर उनके पास आधार नंबर नहीं है अवेलेबल. अज्यूमिंग कि हमारे पास आधार नंबर अवेलेबल था, हमने आधार नंबर जो 12 डिजिट आधार नंबर हमारे पास होता है, हमने इस फील्ड में यानी यस करने के बाद जो हमने प्रीवियस फील्ड देखी जहां पर आधार वैलिडेशन है, अगर हमने यहां पर यस किया, नीचे सेव ड्राफ्ट लिखा है, सेव ड्राफ्ट पर क्लिक किया, हमारे पास नेक्स्ट स्क्रीन आ जाएगी विच विल बी दिस स्क्रीन. इस स्क्रीन पर आपको 12 डिजिट आधार नंबर मेंशन करना है एंड देन यू हैव टू क्लिक ऑन द नेक्स्ट बटन. आप जैसे ही नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते हैं आपसे वो जो कस्टमर है उसका थंब इंप्रेशन या फिंगर इंप्रेशन लेने के लिए बोलता है थ्रू दी बायोमेट्रिक डिवाइस या जो हमारा फिंगर स्कैनर है जो स्टार टेक का है हमारे पास. आप वहां पर कस्टमर का थंब इंप्रेशन लेंगे, वो लेने के बाद वो आपका UIDAI के साइट से डेटा को फेच कर लेगा. यानी ऑटोमेटिकली आपके पास जो भी आधार में डेटा सेव्ड होगा, यानी आपके आधार कार्ड पर आपका एड्रेस, कस्टमर का एड्रेस क्या था, कस्टमर का नाम क्या था, वो सारा डेटा वो ऑटोमेटिकली फेच कर लेगा. हाउएवर आज की डेट में जो DDU फैसिलिटी है वो अवेलेबल नहीं है, बट वी आर वर्किंग ऑन दैट. दिस फैसिलिटी विल बी प्रोवाइडेड शॉर्टली. यानी कि टैब में ऑटोमेटिकली आधार का भी डेटा आ जाता है एंड जो डेटा हमने फिल किया है वो भी डुप्लीकेट डेटा क्रिएट हो जाता है. सो दिस फैसिलिटी एज ऑफ नाउ इज नॉट अवेलेबल, बट वेरी शॉर्टली दिस फैसिलिटी विल बी अवेलेबल. यानी डबल डेटा नहीं आएगा, ऑटोमेटिकली वन ऑफ द डेटाज विल बी रिमूव्ड. इधर जो आधार से हमने लिया है दैट विल रिमेन देयर, एंड जो हमने मैन्युअली फीड किया था डेटा दैट वोंट रिमेन देयर इन द एप्लीकेशन. करेक्ट. So this data has been fetched through Aadhaar. हमने अगर Aadhaar validation किया है, this data will be fetched from there. उसके बाद हमारे पास जो next process है, यानी कि this particular fields have been done, basic parameters हमारे complete हो चुके हैं, चाहे हमने Aadhaar validation से किया, चाहे हमने without that किया, हमने manually एक-एक चीज हमने fill करके की.
करेक्ट. उसके बाद वी प्रोसीड टू कस्टमर डिटेल. जो हमारा नेक्स्ट फील्ड है वो है कस्टमर डिटेल. ऑटोमेटिकली टैब हमको एप्लीकेशन हमको वहां पर ले जाएगी. वी हैव टू क्लिक ऑन कस्टमर डिटेल्स. यहाँ पर हमें जो भी इंपॉर्टेंट फील्ड्स हैं, जो भी रिक्वायर्ड फील्ड्स हैं, यानी एस्ट्रिक मार्क वाली मैंडेटरी फील्ड्स जो है वो हमको फिल कर देनी है. यहाँ पर अगर हमने पैन डिटेल फिल की है, यानी जो कस्टमर है उसके पास पैन नंबर है, पैन कार्ड है, सो हमें वो पैन नंबर यहाँ पर फिल करना होगा. अदरवाइज फॉर्म 60 हमें यहाँ पर फिल करना है. सो नाउ दैट वी आर टॉकिंग अबाउट दीज थिंग्स कि हमें कौन कौन सी फील्ड्स फिल करनी है, वी ऑल्सो नीड टू अंडरस्टैंड कि वेन जब आप ब्रांच में जो लोग हैं दे विल बी गोइंग टू द फील्ड, इवन द पीपल हु आर सिटिंग इन द कस्टम द सर्कल ऑफिस एंड वर्किंग इन द मार्केटिंग डिपार्टमेंट, दे जनरली गो टू द फील्ड. वहां पर जाकर वो लोग अकाउंट ओपन कर रहे हैं. हां जी, एक्चुअली वो स्क्रीन शेयर शायद हो नहीं रही है, एक बार चेक कर लीजिए. स्क्रीन शेयर नहीं हो रही है क्या? किसी को भी ये स्क्रीन शेयर नहीं हो रही है? Can somebody please text me in the group? Okay, some people are saying screen is visible. Okay, people have also shared. Aap log please check kijiye, screen visible hai. People have also. Okay, let me see. Only the first screen has been visible. Aage screen shayad nahi badi hai. Okay, allow me to share the PPT in this group itself. I have shared the screen. I have shared the PPT in the group also.
आई थिंक अभी आप लोगों के पास स्लाइड्स विजिबल होंगी. यस ऑल राइट, सो वील प्रोसीड. हम लोग बात कर रहे थे कि नाउ दैट वी नो के जो हमारे ब्रांच में जो टैब ऑफिसर्स होंगे एंड इवन द सर्कल ऑफिस मार्केटिंग टीम, दे मूव इन द फील्ड टू ओपन अकाउंट्स. एवरी टाइम वी मूव आउट देर आर सर्टेन बेसिक थिंग्स अदर देन द टैब एंड द बायोमेट्रिक डिवाइस विच वी शुड ऑलवेज कैरी विद आवरसेल्व्स. उसके बारे में एक बार बात करते हैं. आप फील्ड में जा तो रहे हैं, यू रीच योर कस्टमर्स हाउस और वर्क प्लेस. वहां जाने के बाद यू रियलाइज दैट देर आर अ लॉट ऑफ थिंग्स विच आर मिसिंग. ये ट्रेनिंग के बाद मैं आपके साथ सर्कुलर शेयर करने वाली हूँ विच इज आर एल बी डी सर्कुलर लेटर नंबर 1/22, जिसमें आपके पास फॉर्म्स भी अटैच्ड हैं जो फॉर्म्स आपको साथ में कैरी करने हैं. मैं यहाँ पर आपको बता जरूर देती हूँ. सबसे पहले आपके पास टैब तो होगा ही, साथ ही साथ आपका बायोमेट्रिक डिवाइस होगा. उसके अलावा आपको फॉर्म 60 कैरी करना है अपने साथ, जस्ट इन केस अगर कोई कस्टमर ऐसा है जिसके पास पैन कार्ड अवेलेबल नहीं है. प्लस टर्म्स एंड कंडीशंस का एक फॉर्म है विच हैज अ सिग्नेचर स्लिप एज वेल. ये फॉर्म आपको अपने साथ कैरी करना है. एक वन पेजर फॉर्म होगा जिसमें पर्सनल डिटेल्स होंगी, जैसे कि कस्टमर का नाम, स्पाउस नेम, फादर्स नेम, मदर्स नेम, एड्रेस, ये सारी चीजें होंगी. ये फॉर्म आपको एंड इसी में कट्टा डिटेल्स भी होंगी. ये फॉर्म आपको अपने साथ कैरी करना है. आप अपने फॉर्म्स में जहां पर भी स्टैंप लगानी होती है, या तो आप अपने प्री स्टैम्प्ड फॉर्म्स को अपने साथ, उस ब्रांच की जो स्टैंप है विद द सोल आईडी, वो स्टैंप आप अपने साथ कैरी कीजिए, बिकॉज यू हैव टू स्टैंप ऑन द डॉक्यूमेंट्स. सिग्नेचर है वो आपको वेरीफाई करने होंगे, जो भी टैब ऑफिसर होगा एक्सक्यूज मी, जो सिग्नेचर है वो वेरीफाई करने हैं. वहां पर आपको स्टैंप लगानी है, साइन करना है, अपना GBPA नंबर मेंशन करना है. सो इसीलिए आपको ये सारी चीजें अपने साथ कैरी करके रखनी है, सो दैट वंस यू रीच द कस्टमर प्लेस, चाहे वो आप उनके घर जा रहे हैं या ऑफिस जा रहे हैं, एनी वेयर, जहां पर भी आप अकाउंट ओपन करने के लिए जा रहे हैं, यू डू नॉट मिस आउट ऑन एनीथिंग. आपका अकाउंट उसी वक्त टैब में ओपन हो सके, एप्लीकेशन नंबर जनरेट हो सके. साथ ही साथ जहां हमने बात की एप्लीकेशन नंबर की, द मोमेंट यू हैव ओपनड स्टार्टेड ओपनिंग द अकाउंट, द एप्लीकेशन नंबर और द URN नंबर, जैसे कि टैब में वो नजर आता है, विल गेट जनरेटेड. इवन इफ द अकाउंट हैज बीन कंप्लीटली ओपनड और इट इज स्टिल पेंडिंग, दैट एप्लीकेशन नंबर रिमेन्स द सेम. यू वेंट टू अ ऑफिस, यू वेंट टू अ कॉर्पोरेट ऑफिस, देयर वर हंड्रेड्स ऑफ स्टाफ मेंबर्स देयर, यू वर सपोज टू ओपन द सेविंग्स अकाउंट और द सैलरी अकाउंट्स ऑफ ऑल द स्टाफ मेंबर्स, the employees of that particular office. You started opening the accounts and then gradually you opened 60-70 accounts and in the end koi ek account aisa hai jahan par aap open karte karte aapki tab discharge ho gaya, or maybe that customer, that employee of that office wants to leave the office, aapko wahan rukna pad gaya. Aisi situation mein, aisa koi bhi contingency jahan par create ho jati hai, you can restart opening the account on that same application number. जो URN number generate हो जाता है, वहीं से उसको create करना, account को open करना, इस process को start करना शुरू कर सकते हैं. You need not open another application or another account in that case. जो URN number या application number generate हो गए, आप वहीं से proceed कर सकते हैं. So हम लोग basic details, basic parameters तक कर चुके थे. Customer details पर हम लोग पहुंच गए हैं. यहाँ पर अगर फॉर्म 60 आप फिल कर रहे हैं, सो वैलिडेशन रिक्वायर्ड नहीं है. अगर पैन वैलिडेशन, आप पैन एंटर कर रहे हैं कस्टमर का, तो पैन वैलिडेशन होता है, जैसे फिनेकल में भी होता है. हम लोग पैन नंबर एंटर करते हैं, वो बैकग्राउंड में उसको वैलिडेट करता है कि ये पैन नंबर करेक्ट है कि नहीं, और जिस नाम से, जिस DOB से ये पैन नंबर आपने एंटर किया है, वही नाम और डेट ऑफ बर्थ आपने सिस्टम में भी एंटर किया है. सो दिस वैलिडेशन विल बी डन इन टैब ऑल्सो. आप आगे बढ़ेंगे, ये देखिए स्क्रीन पर दिख रहा है पैन वैलिडेशन डिटेल, रिजेक्ट एक्सेप्ट. आप एक्सेप्ट करके इसको प्रोसीड करेंगे, यानी कि वो आपको दिखाएगा कि NSDL के साइट पर भी इस पैन से यही नाम दिखा रहा है. इफ दैट इज करेक्ट, यू विल एक्सेप्ट इट एंड प्रोसीड अहेड. उसके बाद आप एड्रेस पर जाएंगे, जो भी उन्होंने अपने OBDs दिए हैं, आप उनमें से चेक करके उनके एड्रेस डिटेल, चाहे वो परमानेंट एड्रेस है, कम्युनिकेशन एड्रेस है, अगर परमानेंट और कम्युनिकेशन सेम है उनका, तो आप वो वहां पर एंटर कर देंगे.
यहाँ पर आपको उनके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स देखने हैं, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स का ही फोटो भी क्लिक किया जाएगा। आप आगे जब इमेज कैप्चर की स्क्रीन पर हम पहुंचेंगे तो वहां पर आप चेक करेंगे, वहां आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स देखने हैं, उनकी इमेज कैप्चर करनी है, ना ही फोटो कॉपी एक्सेप्टेबल है, ना ही जब कोई कस्टमर बोलता है कि मेरे पास डिजी लॉकर में मेरे पैन कार्ड, आधार कार्ड, वोटर आईडी, ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह सब हैं, आप वहां चेक कर लीजिए। इवन इफ यू क्लिक द फोटो फ्रॉम देयर, बैक ऑफिस में जब आपका अकाउंट एप्लीकेशन पहुंच जाएगा, दीज पिक्चर्स क्लिक्ड फ्रॉम द मोबाइल कैन बी वेरी मच ट्रेस्ड, दीज एप्लीकेशंस विल बी कैंसल्ड एंड रिजेक्टेड। सो प्लीज आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स ही लें, उन्हीं का इमेज कैप्चर करें, नो मैटर व्हाट, करेक्ट। हम ऐसा नहीं चाहेंगे कि कस्टमर का फॉलो अप हमारे साथ बढ़े, एप्लीकेशन कैंसिल हो, रिजेक्ट हो और हमें वापस कस्टमर के पास जाना पड़े। तो जो सोल पर्पज है, द मोटिव बिहाइंड यूजिंग द टैब बेस्ड सॉल्यूशंस फॉर ओपनिंग अकाउंट्स, दैट वो ही कहीं हम लोग नल एंड वॉइड कर देते हैं। सो देयर इज नो पॉइंट कि हम लोग ऐसा कोई भी काम करें जिससे कि एप्लीकेशन रिजेक्ट होने के चांसेस बढ़े। आई थिंक when we are talking about the tab based solutions, these are very few points jahan par rejection ke chances hain, otherwise yahan par rejection ke chances hote nahi hain. ab ye cheeze hamare khud ke haath mein hai, jo bhi tab officer account open karega wo agar ye galtiyan na kare to rejection nil ho jate hain. so please make it a point ki hum log jo account open kar rahe hain, the documents we are accepting, we see them in person, unke original documents dekhe, neither we are accepting the photocopies nor are we checking the pictures even if they are available with the customer in the DigiLocker. uske baad aap address fill karenge unke documents dekhkar, unke original documents dekhkar, address mein permanent address, unka communication address sabhi aapko fill karna hai. now aap save draft par click karenge, every time you have to click on save draft. So that particular parameter gets saved, right? Once you have clicked on save draft, आपके पास जो first screen थी account opening के time पर, वही screen open हो जाती है और वो आपको next parameter दिखा देता है. So आप उस next parameter पर जाएंगे. So the next parameter is KYC documents. So now that we have the original documents with us, we will fill the document details in KYC document. हमारे पास आधार कार्ड है, हमें उसके 12 digits यहाँ पर भरने हैं, place of issue. अगर पासपोर्ट्स हैं तो डेट ऑफ इशू एंड डेट ऑफ एक्सपायरी भी हमें मेंशन करनी है. ये सभी चीजें हम वन बाय वन फिल करते जाएंगे आइडेंटिटी प्रूफ एंड एड्रेस प्रूफ में. अगेन सबसे नीचे सेव ड्राफ्ट है, सेव ड्राफ्ट करेंगे, मेन स्क्रीन पर पहुंच जाएंगे, वहां से आप अदर इंफॉर्मेशन लेंगे. अब इस अदर इंफॉर्मेशन में आपके सामने कोई भी उनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से रिलेटेड कोई आपके पास फील्ड होगी, आप वो फील्ड फिल कर सकते हैं. Whatever other information is required, this is optional. Educational information आप कर सकते हैं यहाँ पर, उनके employer का address भर सकते हैं यहाँ पर, anything. Once you have filled, again save draft करेंगे, main screen आपके सामने आ जाएगी, आप terms and conditions के जो आपकी field है वहां पर जाएंगे. So जो terms and conditions है वहां पर आपको दिया हुआ है क्या कस्टमर की कोई क्रेडिट फैसिलिटी ऑलरेडी अवेल कर रहा है वो किसी दूसरे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या बैंक के साथ. अगर कर रहा है तो वो उस रेडियो बटन पर क्लिक करेगा, अगर वो नहीं कर रहा है तो वो द नेक्स्ट रेडियो बटन उस पर क्लिक करेगा, दैट आई डिक्लेयर दैट आई डू नॉट इंजॉय एनी क्रेडिट फैसिलिटी विद अदर बैंक. अगर वो नहीं कर रहा है तो यहाँ क्लिक करेगा, अगर कर रहा है तो वो उस अंडरटेकिंग पर क्लिक करेगा, दैट आई डिक्लेयर दैट आई हैव following deposit or credit facilities with the other bank or even if it is with our bank. wo mention karne ke baad jis bhi bank ke financial institution ke paas unki facilities hain, those details will be filled. agar uske paas koi dusre fi ke sath koi facilities nahi hai, so aapko ye field fill karne ki zarurat nahi hai, ye automatically highlight hona band ho jayegi. aap save draft karenge, once you have saved draft, aapke paas jo next screen hai, जो नेक्स्ट आपके पास पैरामीटर है फिल करने का, दैट इज इमेज कैप्चर. नाउ यू हैव टू क्लिक नंबर वन, द कस्टमर्स फोटोग्राफ. कस्टमर आपके सामने ही बैठा है, आपको कस्टमर को सामने बिठाकर ही फोटो क्लिक करना है. दो चीजें ध्यान रखें, एक जो बैकग्राउंड हो कस्टमर के पीछे, दैट बैकग्राउंड इज ऑफ ईदर वाइट कलर, ईस्ट ऑफ लाइट कलर, ठीक है. दूसरा पीछे कोई कोई और लोग ना हो,
सो दैट कस्टमर का पिक्चर क्लियर हो, वी नो दैट दिस इज द कस्टमर एंड वी हैव टू क्लिक अ प्रॉपर पिक्चर विच इज क्लियर इनफ. वो आपसे हर बार आप फोटो क्लिक करते हैं वो आपसे पूछेगा डू यू वॉन्ट टू प्रोसीड अहेड और ट्राई अगेन, आप दोबारा क्लिक करना चाहते हैं फोटो या प्रोसीड करना चाहते हैं. अगर आपको फोटो देखकर लगता है दैट द इमेज इज नॉट क्लियर, आप उसे रीटेक कर सकते हैं. वंस यू आर सेटिस्फाइड दैट द फोटो इज क्लियर इनफ देन यू कैन प्रोसीड अहेड. सो यहाँ पर आपने कस्टमर का फोटो लिया. कस्टमर का फोटो लेने के बाद कस्टमर के जो ओवीडीज हैं यानी जो उनके ऑफिशियली वैलिड डॉक्यूमेंट्स हैं, आप एक एक करके उनको आप चेक करेंगे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को एंड उन ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स का ही फोटो आप वन बाय वन क्लिक करते जाएंगे. यहाँ पर आपके पास जहाँ ओवीडी लिखा हुआ है देयर यू कैन सी, अगर वहां पर आप आधार कार्ड की फोटो क्लिक करते हैं तो आधार कार्ड का फ्रंट और बैक दोनों, अगर उसके बैक साइड पर भी उसकी कुछ आधार कार्ड उन्होंने वर्टिकल शेप में लिए हुए हैं जहां पर फ्रंट पेज पर ही उनकी सभी डिटेल्स हैं इंक्लूडिंग द आधार नंबर एंड देयर एड्रेस डिटेल्स, नेम, डेट ऑफ बर्थ, एवरीथिंग. देन देयर आर अदर आधार कार्ड्स व्हिच आर इन बिजनेस कार्ड की शेप में होते हैं, उनमें फ्रंट में आपका फोटो एंड आधार नंबर है और बैक साइड पर आपकी एड्रेस एंड अदर डिटेल्स हैं. सो अगर आप ऐसा लेते हैं तो आप उसका फ्रंट लेंगे फोटो एंड देन द बैक साइड. सो ओवीडी में आपके पास दो कॉलम्स बने हुए हैं राइट, आप फ्रंट और बैक दोनों आप वहां पर लेंगे. देन वी हैव इनकम प्रूफ. इनकम प्रूफ अगर 2 लाख से ज्यादा सैलरी है तो इनकम प्रूफ आपको लेना ही है राइट. सो आप उनकी भी फोटो क्लिक करेंगे, बी इट अ सैलरी स्लिप, बी इट फॉर्म 16, बी इट ITR, आप उनका फोटो क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप मेंशन कर देंगे करेक्ट. आपका लोकल एड्रेस प्रूफ, अगर आप टेम्परेरली कहीं और रहते हैं, आपका कम्युनिकेशन या परमानेंट एड्रेस कुछ और है लेकिन अभी आप रिसेंटली कस्टमर किसी जगह पर शिफ्ट हुआ है तो उसका आप लोकल एड्रेस की अंडरटेकिंग भी आप लेते हैं. इन दिस केस उसे 3 महीने के अंदर अंदर आपको वहां का कम्युनिकेशन वहां का आपको एड्रेस देना पड़ता है एंड तभी उनका अकाउंट आफ्टर 3 months कंटिन्यू करेगा. सो दिस हैज टू बी इन ओनली व्हेन द लोकल एड्रेस इज डिफरेंट तभी आपको लेना है, अदरवाइज आपको नहीं लेना. देन वी हैव सिग्नेचर. सिग्नेचर प्रेफरेबली आप ब्लैक पेन से ही लीजिएगा, प्लेन पेपर पर ही लीजिएगा, लाइंड जो रूल शीट्स होती हैं वहां नहीं लीजिएगा. क्लिक द फोटो, सिग्नेचर क्लियर हो, आपके सामने किए हो, आप स्टैम्प करेंगे. देयर आर टू थिंग्स, वी हैव द फॉर्म्स टर्म्स एंड कंडीशंस का फॉर्म जहां पर हमारे पास सिग्नेचर स्लिप है वहां पर ही कस्टमर सिग्नेचर करता है. वहां पर आपको स्टैम्प करके जो टैब ऑफिसर है उसको स्टैम्प करके उस सिग्नेचर को वेरीफाई करके तब फोटो क्लिक करना है करेक्ट. दैट इट हैज बीन दैट द सिग्नेचर्स हैव बीन डन इन द प्रेजेंस ऑफ द टैब ऑफिसर. वहां पर स्टैम्प लगी होगी, आप उसे अपने GBPA के साथ यानी जो टैब ऑफिसर है अपने GBPA नंबर के साथ उसको वेरीफाई करेगा, फोटो क्लिक करेगा और यहाँ पर अपलोड कर देगा. उसके बाद अगेन सेव ड्राफ्ट करेंगे, नेक्स्ट फील्ड में आप आ जाएंगे. यू कैन सी हियर हमारे जो स्लाइड है यहाँ पर भी पॉइंट्स टू टेक इनटू कंसीडरेशन थ्रू इमेज कैप्चर दिए हुए हैं. वी हैव ऑलरेडी गॉन थ्रू दीज थिंग्स बट देर आर सर्टेन पॉइंट्स. फॉर एग्जाम्पल अगर हम कस्टमर का फोटोग्राफ ले रहे हैं, पिक्चर ले रहे हैं, तो फ्लैश यूज किया जा सकता है सो दैट रेड आइज ना हो. अगर कस्टमर ने ग्लासेस वियर किए हुए हैं तो उस केस में वी हैव टू मेक इट अ पॉइंट कि कोई रिफ्लेक्शन ना हो. वी कैन ऑल्सो रिक्वेस्ट द कस्टमर टू रिमूव द ग्लासेस अगर फोटो बार बार क्लिक करने पर भी रिफ्लेक्शन नजर आ रहे हैं. सो वी कैन ऑल्सो रिक्वेस्ट द कस्टमर टू रिमूव द ग्लासेस. उसके बाद हमने सेव ड्राफ्ट किया, हमारे सामने नेक्स्ट स्क्रीन खुल जाती है विच इज मोड ऑफ ऑपरेशन. नाउ मोड ऑफ ऑपरेशन अगर इन केस ऑफ माइनर द मोड ऑफ ऑपरेशन कैन बी सेल्फ अगर वो 10 साल या उससे ज्यादा का है. अगर 10 साल से कम का है तो अंडर गार्जियनशिप में भी अकाउंट ओपन किया जा सकता है. अगर ज्वाइंट अकाउंट है तो मोड ऑफ ऑपरेशन अकॉर्डिंगली बनेगा, इधर सर्वाइवर, फॉर्मर सर्वाइवर, ज्वाइंटली, व्हाटएवर द इंस्ट्रक्शंस हैव बीन गिवन बाय द कस्टमर. सो मोड ऑफ ऑपरेशन में आप ड्रॉप डाउन से सिर्फ सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के बाद सेव ड्राफ्ट करेंगे. उसके बाद आपको वापस इसी सेम स्क्रीन पर ले आएगा द मेन पेज एंड वहां से आप आगे प्रोसीड कर सकते हैं ऑन द नेक्स्ट स्क्रीन. नॉमिनेशन आपको कस्टमर से लेना है, उस जो नॉमिनेशन जहां पर आपने फॉर्म में लिया है, वी हैव मेंशन इन द बिगनिंग कि आप अपने साथ फॉर्म्स लेकर चलेंगे. सो वन ऑफ द फॉर्म्स इज ऑफ टर्म्स एंड कंडीशंस. उसके अलावा जो दूसरा फॉर्म है जो वन पेजर है वहां पर नॉमिनेशन भी है.
सो नॉमिनेशन वो फिल करेंगे, वहां पर भी आपको उसे अटेस्ट करना है। अटेस्ट करने के बाद आप यहाँ पर अपने टैब एप्लीकेशन में नॉमिनेशन डिटेल्स में जब पहुंचेंगे वहां पर आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे, आई और वी रिक्वायर नॉमिनेशन, ऑल्सो आई और वी डू नॉट रिक्वायर नॉमिनेशन। इन केस द कस्टमर एज सच वी हैव टू रिक्वेस्ट द कस्टमर कि वो नॉमिनेशन जरूर भरें। अगर वो बोलता है नॉमिनेशन के लिए वहां पर आप रेडियो बटन पर क्लिक कर देंगे दैट आई रिक्वायर नॉमिनेशन। इफ एट ऑल द कस्टमर डिनाइज कि मुझे नॉमिनेशन नहीं चाहिए, फर्स्ट थिंग फर्स्ट वी हैव टू आस्क द कस्टमर, इन्फॉर्म द कस्टमर अबाउट द इम्पोर्टेंस ऑफ फिलिंग द नॉमिनेशन डिटेल्स। अगर उसके बावजूद वो कहते हैं कि उन्हें नॉमिनेशन की रिक्वायर नहीं है तो आपको क्लिक करना है आई डू नॉट रिक्वायर नॉमिनेशन। एज सच हर किसी को नॉमिनेशन रिक्वायर्ड होता है, तो हमने क्लिक किया आई रिक्वायर नॉमिनेशन। जैसे ही हम आई रिक्वायर नॉमिनेशन पर क्लिक करते हैं आपके सामने जो फील्ड्स हैं हाईलाइट होना शुरू हो जाती है, वहां पर आपको नॉमिनी का नाम, उसका रिलेशन, उसकी डिटेल्स सभी आपको फिल करनी है। अगर नॉमिनी माइनर है उस केस में आपको उसकी एज एंड उसके बिहाफ पर आप किसको नॉमिनेट कर रहे हैं उनकी डिटेल, उनकी एज, सारा कुछ आपको फिल करके देना है, जस्ट लाइक वी डू इन पिनेकल। वंस यू हैव डन दैट आप सेव ड्राफ्ट करेंगे, आगे प्रोसीड करेंगे, नेक्स्ट स्क्रीन आएगी विच इज फैक्ट डिटेल्स। सो ऑल दोज हु हैव एनी सोर्स ऑफ इनकम इन यूएसडी उनके केस में आपको फैक्ट का डिटेल्स लेनी है अगर रिक्वायर्ड है। सो वो आपसे पूछेगा कि आर यू अ टैक्स रेजिडेंट ऑफ एनी कंट्री अदर देन इंडिया, अगर आप यस करेंगे तो फैक्ट का डिटेल्स मांगेगा, अगर आप नो करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ सेव ड्राफ्ट कर देंगे एंड आप आगे प्रोसीड कर जाएंगे। अब यहाँ पर आपने जैसे ही सेव ड्राफ्ट किया, लास्ट फील्ड है हमारी फैक्ट का डिटेल्स, आपने यहाँ पर सेव ड्राफ्ट किया, आपके सामने जो ट्रांसफर स्क्रीन है वहां पर एक ट्रांसफर करके एक बटन बना आएगा, इट विल गेट हाईलाइटेड, यू हैव टू क्लिक ऑन दैट बटन, ट्रांसफर बटन पर आपको क्लिक कर देना है। ऐसा करने से जो आपकी डिटेल्स है यानी जो आपका एप्लीकेशन है इट विल गेट ट्रांसफर टू द बैक ऑफिस। अभी बैक ऑफिस इसको वेरीफाई करेगा, डॉक्यूमेंट्स जितनी भी अपलोडेड डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब वेरीफाई करेगा। वंस द बैक ऑफिस हैज वेरीफाइड एवरीथिंग द अकाउंट विल बी ओपन इन सीबीएस, करेक्ट। वंस द अकाउंट हैज बीन ओपन आप टैब बैंकिंग सोल्यूशन के थ्रू उसका स्टेटस देख सकते हैं। आपके सामने URN नंबर या एप्लीकेशन नंबर सब जनरेट हो चुके होते हैं, आप जाएंगे, आप जैसे ही आप अपना लॉगिन करते हैं टैब वहां पर आपको सारे URN नंबर्स दिखाने लगता है, यानी कि एप्लीकेशन नंबर्स जो है वो दिखाने लगता है सीरियल वाइज, उन्हीं के आगे स्टेटस लिखा होता है, दैट स्टेटस कैन बी ईदर आई, ईदर टी और सी। अब ये आई टी और सी का क्या मतलब है ये हम आपको समझा देते हैं। अगर URN नंबर के आगे आई लिखा हुआ है That means incomplete account. अगर उसके आगे T लिखा हुआ है, that means account has been transferred to the server. यानी account open हो चुका है, it has been transferred to the server. अगर C लिखा हुआ है, that means account has been completed but not yet transferred. Account opening हो चुकी है, but account transfer नहीं हुआ. Correct? Accordingly आप लोग action लेंगे. अगर incomplete account है, तो वहाँ पर आपको उसको वापस से जो भी pendencies थी या discrepancies थी उनको complete करना है, you have to send it again. Once the URN number has been generated, you have seen the status, you have done everything. अब आप उसका status check करके आप अपने customer को बता सकते हैं that this is the present status, right? अभी हमको as tab officers कुछ चीजों का ख्याल रखना है. First thing first, अगर photograph आपने upload कर दिया, आपने accept कर लिया, that photograph is not clear. This photograph cannot be modified. So please be very vigilant. जब भी आप picture click कर रहे हैं, you should make yourself doubly sure कि photo जो है वो एकदम proper click हुआ है, आसानी से समझ में आ जाएगा, आपने जो भी documents click किए हैं एक एक चीज visible है, समझ में आ रही है, please make it a point. In case back office कोई discrepancies देखता है, back office उसको tab officer को ट्रांसफर कर देगा URN नंबर को, यानी एप्लीकेशन नीदर द ब्रांच कैन डू एनीथिंग इन दिस नॉर द बैक ऑफिस कैन डू एनीथिंग इन दिस, ओनली एंड ओनली द टैब ऑफिसर इज अलाउड टू मॉडिफाई द डेटा। वजह से तो वो सिर्फ और सिर्फ टैब ऑफिसर के पास ही परमिशन पावर है कि वो उस डेटा को मॉडिफाई कर सकता है।
अभी हम यहाँ पर जो हमारी ब्रांचेस हैं उनका रोल समझेंगे. नाउ दैट वी नो कि ब्रांच के पास एक टैब ऑफिसर है, वो फील्ड में जाएगा टैब को लेकर अकाउंट ओपन करने के लिए. सो ब्रांचेस को इसके अलावा करना क्या है? फर्स्ट थिंग, जनरेट लीड्स. अकाउंट ओपन तो तभी होंगे, नाउ वंस वी हैव द लीड्स इन आवर हैंड, हमारे पास कस्टमर्स हैं, हमारे पास ऐसे क्लाइंट्स हैं जो अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं. वंस वी हैव जनरेटेड द लीड्स, वी नीड टू गेट इन टैब अकाउंट ऑफिसर, टैब बैंकिंग ऑफिसर, जिसके पास टैब हो, उसके यूजर क्रेडेंशियल्स हो, जो फील्ड में जाएगा और उस पर्टिकुलर क्लाइंट या कस्टमर के पास जाकर अकाउंट ओपन करेगा. वंस आवर टैब ऑफिसर हैज ओपन्ड द अकाउंट इन टैब, यानी कि उन्होंने एप्लीकेशन नंबर जनरेट करके उसको ट्रांसफर कर दिया है बैक ऑफिस, अब ब्रांच का काम है टू फॉलो अप विद द बैक ऑफिस दैट द अकाउंट हैज बीन ट्रांसफर्ड, काइंडली अपडेट द अकाउंट एंड ट्रांसफर इट टू द सर्वर, उसे आप ओपन करके सर्वर में ट्रांसफर कर दीजिए. ऑल्सो वी हैव टू इंश्योर एज द ब्रांच इनकम्बेंट्स और द ब्रांच ऑफिशियल्स दैट वी डिलीवर द डेबिट कार्ड्स, द चेक बुक एटसेट्रा टू द कस्टमर्स ऑन टाइम. सो यहाँ पर जब हमने बात की थी कि हम लोग वेलकम किट के थ्रू भी हम लोग दे नहीं आएंगे, अदरवाइज दे विल बी सेंड टू देयर रिस्पेक्टिव एड्रेसेस. सो हमें इंश्योर करना है दैट द टाइमली डिलीवरी ऑफ डेबिट कार्ड एंड चेक बुक्स हैज बीन डन. अगर कस्टमर की कोई क्वेरी है तो ब्रांच लेवल पर वो क्वेरीज रिजॉल्व की जाएंगी. ऑल्सो वी हैव टू एज ब्रांच एम्प्लॉइज, एज पीपल सिटिंग इन द ब्रांचेस, वी हैव टू मॉनिटर द ट्रांजेक्शंस बीइंग डन इन द न्यूली ओपन अकाउंट्स. एट द सेम टाइम वी हैव टू क्रॉस सेल डिफरेंट प्रोडक्ट्स टू द कस्टमर, जिसका भी हमने घर बैठे अकाउंट खोल दिया है. अभी तो कम से कम हमारे पास इतनी अपॉर्चुनिटी है दैट वी कैन गो टू दीज कस्टमर्स एंड क्रॉस सेल आवर डिफरेंट प्रोडक्ट्स, बी इट आवर गोल्ड बॉन्ड, बी क्रेडिट कार्ड्स, बी डिफरेंट रिटेल लोन्स, बी डिफरेंट थर्ड पार्टी प्रोडक्ट्स. वी कैन एटलीस्ट पर्सुएड आवर कस्टमर टू बाय ऑल सच प्रोडक्ट्स और सर्विसेज फ्रॉम पीएनबी. सो दिस इज द ओवरऑल रोल ऑफ द ब्रांचेस. टैब बैंकिंग ऑफिसर का क्या रोल है? सो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, वी हैव डिस्कस्ड डीबीपीए होल्डर होना मैंडेटरी है टैब ऑफिसर का. हाउएवर, सर्कल में जो टैब एडमिन बैठा है वो जीबीपीए होल्डर हो या ना हो, इट इज कम्प्लीटली ओके. वो नहीं भी होंगे तो चलेगा, बट टैब ऑफिसर का जीबीपीए होल्डर होना मैंडेटरी है. जो हमने बात की कि वो सर्टेन डॉक्यूमेंट्स हैं, जो सर्टेन फॉर्म्स हैं जो अपने साथ कैरी करेंगे, वो डॉक्यूमेंट्स हर समय, वो फॉर्म्स हर समय अपने पास रखें. डेटा को या तो वो ई के वाई सी के थ्रू, यानी कि जो हमने आधार वैलिडेशन की बात की थी, या तो उसके थ्रू ओपन करें या फिर अदरवाइज टैब में एक एक फील्ड को कैप्चर करके वो अकाउंट को ओपन करें. कस्टमर के सिग्नेचर्स एंड अंडरटेकिंग्स जितनी भी हैं उनको अटेस्ट करेगा टैब ऑफिसर, यानी कि स्पेसिमेन सिग्नेचर्स जो हैं, अंडरटेकिंग्स जो हैं, नॉमिनेशन डिटेल्स हैं, इन सभी को टैब ऑफिसर को ही अटेस्ट करना है अपने सिग्नेचर स्टैंप के साथ, अपने जीपीपी नंबर के साथ. कस्टमर के फोटोग्राफ, सिग्नेचर, सबके जो पिक्चर्स हैं वो मेक श्योर करें कि वो एकदम प्रॉपर है. सारा डेटा जो उन्होंने एंटर किया है, द टैब ऑफिसर नीड्स टू मेक श्योर दैट एवरीथिंग इज करेक्ट. जितनी भी रिक्वायर्ड फील्ड्स हैं हैव बीन फिल्ड, बैक ऑफिस को वो ट्रांसफर कर चुके हैं. अकाउंट ओपनिंग का स्टेटस पीरियोडिकली चेक करें, यानी कि अगर कोई डिस्क्रिपेंसी आ गई थी, यानी स्टेटस आई दिखा रहा था, यानी इनकम्प्लीट दिखा रहा था, सो आपने वो डिस्क्रिपेंसीज करेक्ट करके या पेंडेंसीज, जो इनकम्प्लीट कोई डेटा था वो आपने वापस से उसको मॉडिफाई करके टैब ऑफिसर ने जब बैक ऑफिस भेज दिया है सो उसका भी वो ट्रैक रखें, यानी स्टेटस को रेगुलर चेक करें. अगर कोई भी एप्लीकेशन इनकम्प्लीट है उसे कम्प्लीट करके वापस भेजें, क्योंकि मॉडिफिकेशन सिर्फ और सिर्फ टैब यूजर ही कर सकता है. करेक्ट, टैब ऑफिसर को हैंड ओवर करना है कम्प्लीट अकाउंट ओपनिंग फॉर्म after writing the account number on annexure 1 and also on form number 60 if obtained to the back office. yani ke annexure 1 hamare circular mein hai. I will share that circular, jo hamara circular letter number hai 1/22 of RLBD hai. this is the latest circular. yahan par aapko screenshots ke sath ek ek detail bhi mil jayegi. agar aise koi bhi hamare participants hain jinki koi bhi queries reh gayi hain, aisi koi cheez hai they have missed out on, they can open the circular. I will share that circular in the group as well. they can open the circular and they can just go through that circular. wahan par screenshot ke sath ek ek field samjhai hui hai.
सो इफ एट ऑल एंड ऑल्सो उसमें एनेक्जर वन भी दिया हुआ है, फॉर्म 60 भी दिया हुआ है, दैट वन पेजर फॉर्म भी दिया हुआ है, टर्म्स एंड कंडीशंस का जो फॉर्म है वो फॉर्म भी वहां पर अवेलेबल है. आप चाहें तो वहां से भी उनके प्रिंटआउट निकाल सकते हैं. ऑल्सो द टैब बैंकिंग ऑफिसर विल इन्फॉर्म द अकाउंट नंबर टू द कस्टमर, उनको वो पासबुक हैंड ओवर करेंगे. टैब बैंकिंग ऑफिसर को ही अपने कस्टमर को जितने भी हमारे डिजिटल प्रोडक्ट आप इंस्टॉल करवाएं एंड जस्ट गेट देम, एक बार आप उनको उनसे वाकिफ कराएं कैसे उनको यूज करना है, सो दैट कस्टमर, ऑब्वियसली जो कस्टमर ब्रांच आकर अकाउंट नहीं ओपन कराना चाहते हैं, दे वुड नेवर वांट टू विजिट द ब्रांचेस टू गेट द स्मॉलेस्ट ऑफ द थिंग्स डन, कि हमें अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कराने हैं, एनईएफटी करानी है, आईएमपीएस कराना है, दे वुड नेवर वांट टू विजिट द ब्रांचेस. सो दे वुड डेफिनेटली वांट टू अंडरस्टैंड व्हाट आर द डिजिटल प्रोडक्ट्स एंड दे वुड वांट एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ दीज प्रोडक्ट्स, इनको कैसे यूज किया जा रहा है. तो आप लोग पीएनबी वन चाहे एम पासबुक है, ये सब आप उनको यूज कराएं, उन्हें एक्सप्लेन करें दैट हाउ टू यूज दीज. ये सभी काम टैब बैंकिंग ऑफिसर के हैं. सो ये बात आप लोग आई थिंक फील्ड में जो ब्रांचेस में जो टैब ऑफिसर्स हैं शायद इस ग्रुप में नहीं है, बट सर्कल एंड जेडोज में जो है दे विल बी फर्दर गाइडिंग द ब्रांच ऑफिशियल्स टैब बैंकिंग ऑफिसर्स. सो प्लीज गाइड देम दैट दीज आर द थिंग्स दे आर सपोज टू डू, उनके अपने पास क्या क्या रखना है, सो दैट वंस दे आर इन द फील्ड ऐसा कुछ पेंडेंसीज ना रह जाए जिसकी वजह से अकाउंट के ओपन होने में किसी भी तरीके की डिले हो. So these are the things which we have to guide the field functionaries. So check करना है, सारे documents check करने हैं. अगर कोई भी discrepancies नजर आती हैं, so they have to send it back to the tab officer. They are not allowed to make any kind of modifications, and so is the branch. Even the branch cannot make any kind of modifications. जितने भी documents हैं, they have to check that these documents are correct. ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स ही लिए गए हैं, जो सिग्नेचर्स हैं वो टैब ऑफिसर ने वेरीफाई किए हैं जीबीपीए के साथ, ये सब बैक ऑफिस चेक करेगा. वंस द बैक ऑफिस इज सेटिस्फाइड दे विल ट्रांसफर द अकाउंट ऑन सर्वर एंड द अकाउंट विल गेट ओपन. जो डेबिट कार्ड एंड चेकबुक है दीज विल बी डिस्पैच्ड बाय द रिस्पेक्टिव एचओ डिविजन्स डायरेक्टली टू कस्टमर्स एड्रेस और ब्रांचेस बारिंग सम रूरल लोकेशन ब्रांचेस जहां पर सिर्फ ब्रांचेस में ही आएंगे, कस्टमर के लोकल एड्रेस, कस्टमर की कम्युनिकेशन एड्रेस पर नहीं जाएंगे. विद दैट वी आर डन विद द सेशन. आप लोगों की कोई क्वेरीज हैं प्लीज आप यहाँ पर अपना हैंड रेज कर सकते हैं, और यू कैन ऑल्सो उसी के साथ साथ आप ग्रुप में भी मैसेज भेज सकते हैं. Okay, as I can see, Rita, मैं बहुत धन्यवाद देना चाहूंगी दिनेश सर का. सर आप हमेशा ही बहुत अटेंटिव रहते हैं, आई थिंक कोई भी डिजिटल प्रोडक्ट्स से रिलेटेड ट्रेनिंग है आपने कभी भी मिस आउट नहीं की है. मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को समझ में आया है, एंड ऑल्सो वी अश्योर यू कि अगर ऐसी कोई भी प्रॉब्लम्स हैं जो आप लोग फील्ड लेवल पर फेस कर रहे हैं, अगर आप लोग बताएंगे तो हमारे लेवल से एचओ जरूर ट्रांसफर हो जाएंगे, सो दैट एचओ में उन इश्यूज को देखा जा सके एंड रिजॉल्व किया जा सके. आई थिंक कुछ एक इश्यूज थे जो मैं फील्ड फंक्शनरी से ले चुकी थी, उनको हम भेज भी चुके हैं, जैसे जो स्टार्टेक का हमारा डिवाइस है वो सिंक नहीं कर पाया था हमारे टैब के साथ, सो दैट हैज बीन शेयर्ड. अगर उसके अलावा भी कोई इश्यूज हैं प्लीज डू लेट अस नो. आई कैन सी किसी ने भी हैंड रेज नहीं किया है अभी तक, आई विल क्रॉस चेक अगेन अगर किसी के भी. सो नन ऑफ द पार्टिसिपेंट्स हैव रेज्ड देयर हैंड्स, सो या तो सब कुछ बहुत अच्छे से समझ में आ गया है या कुछ भी समझ आया नहीं है. सो आई बिलीव ओके, नाउ वी हैव सम क्वेरीज इन द ग्रुप. स्टार्टेक डिवाइसेस के रेट के बारे में आपने बात की है सर, मैं इसके बारे में डिवीजन तक ये आपकी क्वेरी भिजवा दूंगी. अगर ग्रुप में कोई ऐसे हैं जो इसके बारे में कुछ जानते हैं या बताना चाहेंगे तो प्लीज आप बताएं, मैं आपको यहाँ पर अनम्यूट भी कर सकती हूँ, आप चाहें तो उसके बारे में बोल सकते हैं.
अगर आप में से कोई है जो इसके बारे में कुछ बोलना चाहेंगे। सर अभी करंट अकाउंट ओपन नहीं हो रहे हैं। वी हैव विद अस निखिल हु इज आल्सो लुकिंग आफ्टर टैब बैंकिंग। निखिल आई थिंक यू आर स्टिल इन द मीटिंग इन द ट्रेनिंग। अगर आप कुछ यहाँ पर बताना चाहेंगे तो प्लीज। निखिल मैंने आपको अनम्यूट किया है। निखिल ऐसी कोई क्वेरी है जो आप यहाँ पर एड ऑन करना चाहेंगे? ऐसी कोई क्वेरी तो नहीं है मैम। जैसे अभी इन्होंने पूछा स्टारटेक डिवाइस के बारे में, तो FM220U ये डिवाइस है, मॉडल नंबर है ये, जो हमारे टैप के साथ कंपेटेबल होता है। ओके कुछ लोगों ने बोला है वी नीड टू बाय न्यू स्टारटेक डिवाइसेस बट रेट कॉन्ट्रैक्ट इज नॉट अवेलेबल। इसके बारे में आप कुछ बोलना चाहेंगे? रेट कॉन्ट्रैक्ट देखना पड़ेगा। एक्चुअली जो हम ये प्रोक्योर करते हैं, पहले हम जेम पोर्टल से प्रोक्योर करते हैं अगर हमें उस पे अवेलेबल है तो। अगर वहाँ पे अवेलेबल नहीं है तो नेक्स्ट प्रोसीजर ये है कि हम फिर मार्केट से ट्राई कर सकते हैं। ओके चलिए आई थिंक निखिल आपने शायद जो क्वेरी थी, आई डोंट रिमेम्बर, संदीप जी का शायद ये क्वेरी थी, आई थिंक वी हैव आंसर्ड दैट क्वेरी। उसके बाद भी अगर संदीप जी आपको लगता है कि दिस इज नॉट द सॉल्यूशन टू योर प्रॉब्लम, आप हमें प्लीज बताइए एंड वील सम ब्रांचेस हैव सजेस्टेड दैट देयर इज नो नीड ऑफ AOF टू प्रिंटेड इफ ऑल डेटा इज फेच थ्रू EKYC। किसी ने मुझे बोला है कि सम ब्रांचेस हैव सजेस्टेड दैट देयर इज नो नीड टू AOF, AOF को प्रिंट करने की जरूरत नहीं है अगर डेटा EKYC बेसिकली चाहिए होता है ऑडिट पर्पस के लिए, हमें बाद में जरूरत पड़ सकती है। तो अगर आप या तो कंप्यूटर में अपने सेव रख सकते हैं किसी ड्राइव में फोल्डर बना के, या फिर प्रिंट भी कर सकते हैं, जैसा ब्रांच को ठीक लगे अपने लेवल पे कर सकता है वो। और जी या जी फिर जब उसको ऑडिट पर्पस के लिए चाहिए उसी दिन भी रिपोर्ट निकाल सकता है। ये रिपोर्ट सेव रहती है पोर्टल में, ऐसा नहीं है कि 2 साल बाद हम निकाल रहे तो वहाँ से नहीं मिलेगी। कभी कभी अकाउंट का वहाँ से AOF निकल सकता है, कभी भी निकल सकता है। थैंक यू सो मच निखिल। ब्रांचेस आर रिपोर्टिंग दिस इशू। ये मुझे पूजा जी ने भेजा है। पूजा जी मैं ये इशू समझ नहीं पा रही हूँ आपका। अच्छा दिस इज अ टैब और यहाँ पर ये इशू आ रहा है, देयर वाज एरर प्रोसेसिंग योर रिक्वेस्ट। पूजा जी मैं ये स्क्रीनशॉट अपने पास रख लिया है, जो भी हमारे HO में बैठे हैं टीम, मैं उन तक ये इशू फॉरवर्ड कर देती हूँ। अमनदीप जी आप भी शायद यही इशू के बारे में बात कर रहे हैं। अगर ये ब्रांचेस में इशू आ रहा है तो एक बार आप अपना यूजर भी सेट करा सकते हैं। सर्कल एडमिन यूजर जो है, एक बार आप उससे अपना यूजर आईडी एंड पासवर्ड रीसेट करवाइए, उसके बाद एक बार आप करके जरूर देखिए इसको। ये लास्ट 2 डेज से आ रहा है। अमनदीप जी मैं इस इशू के बारे में HO में रिपोर्ट कर देती हूँ दैट दिस इशू इज फेस्ड एट ब्रांच लेवल, तो मैं इसके बारे में एक बार बता देती हूँ। एंड आई हैव सेव्ड दिस स्क्रीनशॉट एज वेल जो आपने मुझे भेजा है। ये इशू जो है ये 2-3 दिन से आ रहा है मैम। और ये एक्चुअली जब तब आता है जब हम ट्रांसफर पासवर्ड डालते हैं ना, जैसे आधार के बाद बायोमेट्रिक लेने के बाद, या फिर जब अकाउंट लास्ट में ट्रांसफर कर रहे हैं तब डालते हैं, तो फिर ये इशू आ रहा है, सभी ब्रांचेस को आ रहा है। और आज टैब लॉगिंग डे था, उसकी वजह से ये जो इशू आ रहा है इसकी वजह से वो भी नहीं हो पा रहा है टैब से अकाउंट्स ओपनिंग। तो इसकी ऑलरेडी हाईलाइटेड है जोन लेवल पे, तो अब आगे उसके एक बार हम आगे भी कर देते हैं यहाँ अपने लेवल से भी। ठीक है थैंक यू सो मच निखिल। आई थिंक विद दैट वी विल वाइंड अप द सेशन। अगर कोई इश्यूज हैं सो प्लीज ड्रॉप इन अ मैसेज इन द ग्रुप, वी विल प्रोसीड अहेड विद दोस इश्यूज। जी जी बिल्कुल, ये सैस नगर ब्रांचेस की भी बात कर रहे हैं, आई थिंक ये लुधियाना जोन है या अमृतसर जोन है। सर ये इशू आ रहा है जैसे अभी निखिल जी ने बताया, सो दिस हैज बीन कम्युनिकेटेड टू द ZO लेवल्स। Also, we will inform the HO regarding the same. हम लोग इसके बारे में HO को भी inform कर देंगे कि field level पर ये problem face की जा रही है। I think इसके अलावा तो कोई issue मेरे को नजर नहीं आ रहा। चलिए on that note we will end this session here. उम्मीद करती हूँ कि जिन लोगों को टैब बैंकिंग के बारे में बहुत ज्यादा नहीं पता था उनको कुछ जरूर यहाँ से फायदा मिला होगा, एंड जो लोग ऑलरेडी अकाउंटिंग कर रहे हैं उनके जो भी इश्यूज हैं वो यहाँ पर रिजॉल्व हुए होंगे। अगर नहीं हुए हैं ऐसा कुछ भी है तो हम लोग HO में ये जो
ग्रुप में जो भेजे गए हैं मैसेजेस, इन इश्यूज को एचओ तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों के इश्यूज रिजॉल्व हो जाएंगे। थैंक यू सो मच एवरीवन, हैव अ गुड डे।